रेस्पिरेटरी केयर कॉम्बो आयुर्वेदिक कफ एंड कोल्ड सपोर्ट। इसमें दो प्रोडक्ट्स रहते हैं, वासा सिरप और जंडू की त्रिशून टैबलेट। 415 रुपीज़ का रहता है, हम लोग हमारे काउंटर पे पुश करते हैं। ये जनरली कॉम्बिनेशन सपोर्ट करता है कफ, कोल्ड, थ्रोट इरिटेशन से, कंजेशन, थ्रोट को सूथ करता है, रेस्पिरेटरी हेल्थ को इम्प्रूव करता है। कौन इसको बाय कर सकता है? जिनको कफ एंड कोल्ड रहता है, सीजनल इन्फेक्शन लग जाते हैं, जो लोगों को थ्रोट इरिटेशन या कंजेशन रहता है, और जो लोग रेस्पिरेटरी सपोर्ट ढूंढ रहे हैं आयुर्वेदिक में केमिकल फ्री इंग्रेडिएंट्स के साथ। थैंक यू।